रात कितनी हो रही है, लेकिन मैं क्यों डर रही हूँ? मेरे पास तो बहुत सारे पावर कैप्सूल है और बहुत सारे पावर्स है। मैं चलकर भी क्यों जा रही हूँ, घर में तो उड़कर जाती हूँ। तुम जाने और उड़ने से बेहतर ना हगने का ट्राई करो। इससे क्या होगा कि तुम्हारा कल का नया कंटेंट भी बन जाएगा। अरे भाई वो देख, वो क्या उड़ रहा है? अबे मुझे लग रहा है चुड़ैल है। अबे नहीं नहीं भाई, गौर से देख, वो एक लड़की है। ग्रेविटी बोल करके भी कभी सुना पड़ा है कि सिर्फ घर वालों ने हगना ही सिखाया है? मतलब कि न्यूटन चाचा ने इतनी मेहनत करके पेड़ के नीचे गांड मरवा करके थ्योरी का इजाद करवाया और तुमने पूरी थ्योरी की गांड मार। ग्रेविटी कहाँ गई इसमें? ग्रेविटी कहीं मौजूदा है, ऐसी कोई चीज ही नहीं होती।